लेकिन अब आगे जो हुआ वो देखने से पहले या अल्लाह वो इंसान को इस दुनिया में सबसे ज्यादा अमीर इंसान बना दो जो इस प्यारी वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करे और कमेंट में अल्लाह लिखे। फिर उस पुलिस वाले ने मोटे पुलिस वाले से कहा, सर बहुत देर हो गई है, चलिए कैदी को ले चलते हैं। तब मोटे पुलिस वाले ने पीछे मुड़कर देखा कि उसके जूते में कील ठुकी हुई है और वो हिल भी नहीं पा रहा है और बीच में कैदी भाग चुका है। तब वो सोचने लगी अब कोर्ट में जाकर क्या जवाब दूंगी। दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो जरूर इसे लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।